हाय गाइस, वेलकम बैक टू मॉमीज प्राइड। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा जैसे कि सर्दियां अब स्टार्ट हो चुकी हैं और हम बड़ों या बच्चों की बात करें तो हम सभी में एक चीज़ बहुत कॉमन होती है। जब भी सर्दियां स्टार्ट होती हैं तो हमें हल्का सा सर्दी, ज़ुकाम, गले में खराश या नाक बंद होने जैसी प्रॉब्लम्स होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो उसी के ऊपर आज मैं आप सभी के लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें हम बात करेंगे होम रेमेडी फॉर बेबीज़ कफ एंड कोल्ड। यानी कि बेबीज़ या बच्चों को अगर कफ एंड कोल्ड हो गया है, जिसमें चेस्ट में कंजेशन हो रहा है, नाक बंद हो रही है, सर्दी, ज़ुकाम, गले में खराश, छींकें आना शुरू हो रही हैं, तो इन सब के लिए एक सिंपल और इजी इस वीडियो में मैं आपको होम रेमेडीज़ बताऊंगी। मैं आपको कई तरह की होम रेमेडीज़ बताऊंगी जो आपको इजी लगे और जो आपको ज़्यादा बेनिफिशियल लगे वो आप ट्राई कर सकते हैं बेबी पर। एक चीज़ का डिस्क्लेमर मैं यहाँ पर देना चाहूँगी दोस्तों, अगर आपका बेबी 3 महीने से छोटा है तो आप मेक श्योर करें कि अगर बेबी को ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो तो होम रेमेडी अपनाने की बजाय आप सीधा डॉक्टर से कंसल्ट करें तो वो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, क्योंकि छोटे बेबीज़ पर अक्सर होम रेमेडी हमें नहीं अपनानी चाहिए। तो उस केस में आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। तो चलिए बिना देरी किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए ताकि इसी तरह का कोई भी इम्पॉर्टेंट वीडियो आप सभी से मिस ना हो। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली होम रेमेडी है टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी एक बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक का काम करता है। तो अगर आपका बेबी 1 साल से बड़ा है तो आप उसको दूध में हल्दी मिलाकर दे सकते हैं, यानी कि हल्दी वाला दूध आप उसको दे सकते हैं। अब ये दूध आपको बनाना कैसे और देना कैसे है, तो आप रात के समय मैं सजेस्ट करूँगी कि जब बेबी को जब आप सुलाते हैं उस वक्त जो आप फीड दें, तो आप बेबी के लिए जब दूध बनाएं तो उसमें एक चुटकी से भी कम हल्दी पाउडर जो है दूध में डाल के अच्छे से उसको बॉईल करें, देन उसको बेबी को दें। जिससे क्या बेबी को बहुत ही वार्मथ मिलेगी। और जैसे कि ये एक एंटीबायोटिक है तो अगर बेबी के चेस्ट में कुछ कंजेशन या नाक बंद होने जैसी प्रॉब्लम हो रही होगी तो आप इसको कॉन्टीन्यूसली 3-4 दिन तक दें तो उस तरह की कोई भी प्रॉब्लम बेबी को नहीं होगी। और इससे जो बेबी की नाक बंद हो जाती है कई बार सर्दी की वजह से, उसमें बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। तो हल्दी वाला दूध आप बेबी को ज़रूर दें। हल्दी पाउडर की जगह आप कच्ची हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि आजकल आसानी से मार्केट में मिल जाती है। दिखने में वो कुछ अदरक जैसी होती है, तो वो आपको एक बार चेक करना पड़ेगा जब आप ख़रीदेंगे। और अगर आपका बेबी 1 साल से छोटा है तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप उसको हल्दी वाला दूध अवॉइड करें, क्योंकि ये जो होम रेमेडी है ये 1+ ईयर बेबीज़ के लिए है। दूसरी जो होम रेमेडी है दोस्तों वो है हनी यानी कि शहद। दोस्तों, शहद एक बहुत ही अच्छी वार्मथ देता है बॉडी को। तो आपको अपने बेबी को शहद ज़रूर खिलाना चाहिए। आप उसको आधी चम्मच स्पून से खिला सकते हैं। और शहद आप दूध में भी मिलाकर दे सकते हैं। चीनी को आप स्किप कर दें, क्योंकि चीनी कई बार सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा ठंडी होती है तो वो बेबी को नुकसान पहुंचा सकती है, जिससे बेबी को कफ़ एंड कोल्ड जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि अगर आप दूध में चीनी की जगह सर्दियों में हनी यानी शहद को ऐड करें तो शहद एक बहुत ही अच्छी गर्माहट बॉडी को देता है, जिससे कि सर्दी लगने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। और शहद जो है आप 1 साल से छोटे बेबीज़ को भी आराम से दे सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो शहद से भी आप अपने बेबी की जो सर्दी है उसको दूर कर सकते हैं। तीसरा जो होम रेमेडी है दोस्तों वो है गार्लिक यानी कि लहसुन। लहसुन दोस्तों बहुत ही अच्छा होता है, बेबी को अंदर से इम्यूनिटी बेबी की स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प करता है। और गर्मी भी बेबी बॉडी को जो है लहसुन से बहुत मिलती है। तो अगर आपका बेबी सॉलिड स्टार्ट कर चुका है तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप सॉलिड्स में आप जो भी बेबी के लिए बनाए, चाहे वो खिचड़ी हो, दलिया हो, उपमा हो, मैं सजेस्ट करूँगी कि आप उसमें थोड़ा सा लहसुन ज़रूर यूज़ करें, जिससे कि बेबी की जो इम्यून पावर है वो स्ट्रांग होगी, जिससे कि बीमारी, अगर बेबी बार बार बीमार पड़ रहा है, बार बार उसको सर्दी, खांसी, जुकाम या कोई भी बीमारी हो रही है तो उससे लड़ने की बॉडी को स्ट्रेंथ मिलेगी। साथ ही क्योंकि लहसुन बहुत गर्म भी होता है तो इस वजह से कफ़ एंड कोल्ड में भी आप बेबी को रिलीफ दिला सकते हैं।
नेक्स्ट जो होम रेमेडी है दोस्तों वो है जैगरी यानी कि गुड़। गुड़ दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा सर्दियों में कितना सारा बेनिफिट्स हम सबको देता है। मैं और मेरी पूरी फैमिली सर्दियों में खाना खाने के बाद गुड़ ज़रूर खाते हैं जिससे बॉडी को वार्मथ मिले। साथ ही ये डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो मैं अपने बेबी को गुड़ ज़रूर देती हूँ रात के समय। आप उसको एक छोटा सा पीस गुड़ का आप बेबी को ऐसे टॉफ़ी की तरह दे सकते हैं। बेबी उसको आराम से च्यू कर लेगा और इससे क्या होगा, बेबी की बॉडी जो है गर्म रहेगी। साथ ही गुड़ जैसा मैंने आपको बताया डाइजेशन में बहुत हेल्प करता है। तो बेबी को कॉन्स्टिपेशन वगैरह की कोई प्रॉब्लम होगी तो वो उससे भी बेबी को रिलीफ मिल जाएगा। तो गुड़ को भी आप एज अ होम रेमेडी यूज़ कर सकते हैं बेबी के कफ़ एंड कोल्ड के ट्रीटमेंट के लिए। अगला जो है वो है दोस्तों मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल। सरसों का तेल दोस्तों एक बहुत ही नेचुरल ऑयल माना गया है। चाहे अगर आप उसको कुकिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं या फिर किसी और चीज़ के लिए भी यूज़ कर रहे हैं तो वो भी। अब मस्टर्ड ऑयल आपको कैसे यूज़ करना है बेबी की कफ़ एंड कोल्ड को रिलीव करने के लिए, तो मस्टर्ड ऑयल को आप एज अ मसाज यूज़ करें, बेबी को मसाज दें। और इसके अगर आपको ज़्यादा अच्छे बेनिफिट्स चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप मस्टर्ड ऑयल लें एक छोटे से सॉस पैन में, एक छोटे से बाउल में, या जिसमें भी आपको उसे अच्छे से बॉईल करना है यानी गर्म करना है। और उसके साथ साथ आपको उसमें 2 या 3 पीस लहसुन और थोड़ा सा मेथी दाना डालकर आपको उसे अच्छे से उबाल लेना है, जिससे जो उसका एक्सट्रैक्ट है मेथी दाना और लहसुन का मस्टर्ड ऑयल में आ जाए। और उस ऑयल से अगर आप बेबी को मसाज करेंगे तो बेबी की बॉडी में गर्मी, जो मस्टर्ड ऑयल है वो काफ़ी गर्म होता है तो वो वार्मथ देगा बेबी की बॉडी को, जिस वजह से बेबी को ठंड लगने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे और जो कफ़ और कोल्ड यानी कि सर्दी ज़ुकाम का ख़तरा है वो बहुत ही कम हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों वो है पानी। जी हाँ दोस्तों, आपको अपने बेबी की बॉडी में पानी की कमी बिल्कुल नहीं होने देनी है, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि जब बेबी को सर्दी खांसी ज़ुकाम होता है तो बेबी की बॉडी में जो नमी है वो कम हो जाती है। तो वो आपको कम नहीं होने देना है, आपको बेबी की बॉडी को हाइड्रेटेड रखना है। जिस वजह से क्या होगा, जो भी इन्फेक्शन वगैरह बेबी को हुआ होगा वो यूरिन के थ्रू पास ऑन हो जाएगा। इसलिए आपको बेबी को हाइड्रेटेड रखना है। जितना हो सके बेबी को आपको कंटिन्यूसली फ्लूइड्स, पानी, सूप या जो भी आपका बेबी लेना पसंद कर रहा है वो आपको लिक्विड फॉर्म में बेबी को देते रहना है। तो दोस्तों ये थे कुछ होम रेमेडीज़ यानी घरेलू उपचार बेबी की सर्दी खांसी को ठीक करने के लिए। इसके अलावा भी 2 ऐसे प्रोडक्ट्स मार्केट में इजीली अवेलेबल हैं जो आप परचेज़ कर सकते हैं और इंस्टेंटली बेबी को कफ़ और कोल्ड जैसी प्रॉब्लम से रिलीफ दिला सकते हैं। तो सबसे पहला है ये विक्स बेबी रब। इसका मैंने अपने और वीडियोस में भी डिस्कस किया हुआ है। ये एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है दोस्तों, होम रेमेडी तो नहीं है ऑब्वियसली, बट हाँ ये बहुत ही अच्छा एक वेपर रब है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, हम नॉर्मली जो बड़े लोगों का विक्स होता है वो यूज़ करते हैं, वैसा ही ये छोटे बेबीज़ के लिए विक्स बेबी रब है। तो इसको आप बेबी के चेस्ट, गले, तलवों पर अच्छे से अप्लाई कर दें जब बेबी रात को सो जाए। तो उससे क्या होगा कि बेबी को अगर रात के समय, क्योंकि देखा गया है कि जब बेबी सुबह उठते हैं तो उनकी नोज़ वगैरह काफ़ी ब्लॉक हो जाती है, तो वो सब का जो प्रॉब्लम है वो नहीं रहेगा। ये बेबी को वार्मथ देगा और चेस्ट और नेक पे जब आप अप्लाई करेंगे तो अगर बेबी की नाक बंद हो रही होगी या कुछ भी कंजेशन अगर चेस्ट में होगा तो वो इससे बेबी को रिलीफ मिलेगी। अगला और लास्ट जो प्रोडक्ट है वो है ये नेज़ो क्लियर ड्रॉप्स। ये नॉर्मल कुछ नहीं है, जिस नमक का पानी है, सॉल्टी वाटर है ये। तो ये आपको कभी यूज़ करना है, आपने देखा होगा कि जब बेबी सुबह उठते हैं स्पेशली सर्दियों में, या फिर कई बार ऐसी समस्या गर्मियों में भी हो जाती है मेरे बेबी को, जब वो एसी में सो के उठता है तो उसकी नाक बंद हो जाती है। तो उस केस में आपको मॉर्निंग के समय इसको बेबी के जो जो भी दोनों नोस्ट्रल्स है उसमें आपको थोड़ा थोड़ा स्प्रे कर देना है, जिससे बेबी की नाक जो है खुल जाएगी, बंद नाक जो है, और बेबी को इंस्टेंटली रिलीफ मिल जाएगा। तो ये नेज़ो क्लियर ड्रॉप, ये भी कोई होम रेमेडी नहीं है, बट जस्ट मुझे लगा कि कफ़ एंड कोल्ड रिलेटेड चीज़ों में मुझे इंक्लूड करना चाहिए, तो ये विक्स बेबी रब और ये नेज़ो क्लियर ड्रॉप्स को मैंने जस्ट इंक्लूड किया है। तो दोस्तों ये था एक इजी, सिंपल एंड क्विक वीडियो बेबी को होने वाले कफ़ और कोल्ड से रिलेटेड
होम रेमेडी के बारे में। आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, आपके कोई सजेशंस है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। मैं डेफिनेटली आपके कमेंट्स का रिप्लाई करूँगी। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब टू माय चैनल। और इस वीडियो को शेयर कीजिए जितना हो सके अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ जिनके घर में बेबीज़ हैं, और उनको ये वीडियो ज़रूर से हेल्प करेगा। तो दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग मॉमीज़ प्राइड। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में।